A very good morning to all of you. Hope you all are fit and fine. Today we are doing English assignment number 2. Today we are doing English assignment number 2 and our today's topic is sound of vowel A. I am repeating what our today's topic is sound of vowel A. But before starting our today's work, I am going to proceed with the pledge. I commit to be vigilant and bear in mind at all times the risk to myself and my colleagues from COVID-19. I promise to take all necessary precautions that prevent the spread of this deadly virus. I promise to follow and encourage others to follow the key COVID appropriate behaviors, to always wear a mask or face cover especially when in public places, to maintain a minimum distance of 6 feet from others, to wash my hands frequently and thoroughly with soap and water. Together we will win this fight against COVID-19. So now we are going to start our today's work. I am repeating again what our today's topic is. साउंड ऑफ वोवल ए. आज हमने वो वाली वर्ड्स करनी है जिसमें वोवल ए की साउंड आती है. आई एम रिपीटिंग, आज हमने वो वाली वर्ड्स रीड करनी है, वो वाली वर्ड्स देखनी है जो जिसमें वोवल ए की साउंड आती है. कल मैंने आपको बताया था ना कि 5 वोवल्स होती हैं. कौन कौन से 5 वोवल्स थे? ए, ई, आई, ओ, यू. मैंने बताया था ना कल कि 5 वोवल्स होती है. जो फर्स्ट वोवल होता है वो होता है ए. आज हमने वोवल ए की साउंड वाले वर्ड्स रीड करनी है. सो लेट्स स्टार्ट. अवर फर्स्ट वर्ड इज बी ए टी, बैट. बी ए टी, बैट. आ रही है ना बच्चे इसमें वोवल ए की साउंड. सो ये हमारा फर्स्ट वर्ड हो गया बी ए. आई ना ये वाली साउंड. टी, बैट. सेकेंड वन इज सी ए टी, कैट. सी ए टी, कैट. थर्ड वन इज वी ए एन, वैन. वी ए एन, वैन. आ रही है ना बच्चे ए वाली साउंड. देखो वी A-N, van. Fourth one is F-A-N, fan. F-A-N, fan. Fifth one is C-A-N, can. C-A-N, can. I am repeating all of these again. First one is B-A-T, bat. Second one is C-A-T, cat. Third one is V-A-N, van. Fourth one is F-A-N, fan. Fifth one is C-A-N, can. बच्चे आपने ये वाला जो मैंने आज वर्क आपको करवाया ये आपने अपनी इंग्लिश की नोटबुक पे राइट करना है अच्छी अच्छी राइटिंग में. हैंड राइटिंग शुड बी वेरी नीट एंड क्लीन. ओके, सो नाउ वी आर गोइंग टू रीड पेज नंबर 4. सो ओपन योर इंग्लिश बुक. द नेम ऑफ बुक इज इंग्लिश फॉर जूनियर्स. आई एम रिपीटिंग व्हाट आवर बुक नेम इज इंग्लिश फॉर जूनियर्स. सो बच्चे ओपन पेज नंबर 4. Now we are going to read this page. Okay, this is page number 4 and today we will do this page. Okay, so let's start. Our topic for today is look at the pictures and write the first letters of their names. हमने पिक्चर्स बनी हुई है ना बच्चे, यहाँ पे हमने पिक्चर्स देखनी है, फिर हमने आइडेंटिफाई करना है कि वो कौन सी पिक्चर है और उस पिक्चर का जो नेम होगा उसका हमने फर्स्ट लेटर लिखना है. ठीक है, जैसे वैन होती है ना, V-A-N, वैन. वैन का फर्स्ट लेटर क्या है? V. ऐसे
समझ आया? हमने पिक्चर्स देखनी है, पिक्चर्स को आइडेंटिफाई करना है, फिर हमें ये देखना है कि कौन सी पिक्चर है, फिर उस पिक्चर का जो वर्ड होगा, ठीक है, उसका हमने फर्स्ट लेटर लिखना है। क्लियर बच्चा? देखो ये देखो फर्स्ट पिक्चर ये वाली है, किसकी पिक्चर है? एक्स की। किसकी पिक्चर है? एक्स की। फर्स्ट लेटर क्या है? ए। सो हम यहाँ पे क्या राइट करेंगे? ए। क्लियर? ये देखो ये सेकंड पिक्चर है, किसकी पिक्चर है? ये काइट की। आप में से कुछ बच्चे उड़ाते होंगे ना काइट, यस, ये वही वाला काइट है। सो काइट, काइट का फर्स्ट लेटर क्या होता है? के। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? के। क्लियर? यस। दिस वन, ये किसकी पिक्चर है? रैबिट की। रैबिट, फर्स्ट लेटर क्या है? आर। ओके। नेक्स्ट वन इज, ये किसकी पिक्चर है? हैन की। तो फर्स्ट लेटर क्या हो गया? एच। नेक्स्ट वन, ये किसकी पिक्चर है? ऑरेंज, जो हम घर पे खाते भी है ना, उसका फर्स्ट लेटर क्या है? ओ। सो यहाँ पे हम ओ लिखेंगे। ये किसकी पिक्चर है? सन की। सन का फर्स्ट लेटर क्या होता है? एस। सो यहाँ पे हम एस लिखेंगे। ये किसकी पिक्चर है? डक की। डक का फर्स्ट लेटर क्या होता है? डी। सो यहाँ पे हम डी राइट करेंगे। ये किसकी पिक्चर है? एलिफेंट, लिटिल बेबी एलिफेंट। तो यहाँ पे हम एलिफेंट का फर्स्ट लेटर ई लिखेंगे। ठीक है। नेक्स्ट, ये वाली किसकी पिक्चर है? फैन की। तो यहाँ पे हम फैन का फर्स्ट लेटर एफ लिखेंगे। ये किसकी पिक्चर है? जग की। जग का फर्स्ट लेटर क्या होता है? जे। तो यहाँ पे हम जे लिखेंगे। ये किसकी पिक्चर है? अम्ब्रेला। अम्ब्रेला का फर्स्ट लेटर क्या होता है? यू। सो यहाँ पे हम यू लिखेंगे। ये क्या है? पैरेट। पैरेट का फर्स्ट लेटर क्या होता है? पी। सो यहाँ पे हम पी राइट करेंगे। क्लियर बच्चा? नाउ नेक्स्ट इज, write all the 5 vowels in the given circles. I am repeating. Write all the 5 vowels in the given circles. यहाँ पे हमारे पास 5 सर्कल्स बने हुए हैं। इन 5 सर्कल्स में हमने वोवल्स लिखनी है। हमें पता है ना, कल मैंने आपको करवाया था कि टोटल कितने वोवल्स होते हैं? 5 वोवल्स होते हैं। उसी 5 वोवल्स को हमने सर्कल्स में लिखना है। फर्स्ट वोवल कौन सा था? ए। सो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे? ए। सेकेंड वोवल मैंने आपको कौन सा बताया था? ई। सो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे? ई। थर्ड वोवल मैंने आपको कौन सा बताया था? आई। तो थर्ड सर्कल में हम थर्ड वोवल लिख देंगे, आई। फोर्थ वोवल मैंने आपको कौन सा बताया था बच्चे? ओ। सो यहाँ पे हम ओ लिख देंगे। और फिफ्थ वोवल मैंने आपको कौन सा करवाया था? यू। सो यहाँ पे हम यू लिख देंगे। तो टोटल हमारे पास कितने वोवल्स होते हैं? 5 वोवल्स होते हैं। स्पीक विद मी। ए, ई, आई, ओ, यू। क्लियर? ओके। नेक्स्ट देखो बच्चे, अंडरलाइन दी वोवल्स इन दी वर्ड्स गिवन बिलो। नीचे हमें 10 वर्ड्स गिवन है, इसमें हमने जो वोवल्स देख के वोवल्स फाइंड करना है और उसको अंडरलाइन कर देना है। ठीक है। देखो फर्स्ट लेटर, फर्स्ट वर्ड बी यू एन, बन। अब बन में वोवल क्या है? इसमें देखो कौन सा लेटर है जो वोवल है? बी वोवल है? नो। यू वोवल है? यस, यू इज़ अ वोवल। सो हम यू को कैसे क्या कर देंगे? अंडरलाइन कर देंगे। एन वोवल है? नो। सो यहाँ पे सिर्फ यू वोवल था, हमने यू को अंडरलाइन कर दिया। सेकेंड इज सी ए पी, कैप। कैप में देखो बच्चे फर्स्ट लेटर है सी। सी वोवल है? नो। ए वोवल है? यस, हम ए को अंडरलाइन करेंगे। पी वोवल है? नो। सो यहाँ पे सिर्फ एक वोवल था ए, हमने उसको अंडरलाइन कर दिया। ठीक है। नेक्स्ट वन इज एस आई टी, सिट। अब देखो बच्चे फर्स्ट लेटर है एस। एस वोवल होता है? नो। आई, आई वोवल होता है ना, सो हम आई को अंडरलाइन कर रहे हैं। टी वोवल होता है? नो। सो इस वर्ड में सिर्फ एक ही वोवल था आई, हमने आई को अंडरलाइन कर दिया। नेक्स्ट देखो टी ई एन, टेन। अब फर्स्ट लेटर टी, नो इट्स नॉट अ वोवल। ई, यस इट इज़ अ वोवल, सो हम इसको अंडरलाइन कर रहे हैं। एन, ये भी वोवल नहीं है। नेक्स्ट इज जे यू जी, जग। अब देखो इसका फर्स्ट लेटर है जे, ये वोवल है? नो।
यू वोवल है, यस, हम यू को अंडरलाइन करेंगे। जी वोवल है, नो, हम जी को अंडरलाइन नहीं करेंगे। ठीक है, जो वोवल्स है बस उसको अंडरलाइन करना है बच्चे। नेक्स्ट देखो, डी ओ जी, डॉग। डॉग में देखो फर्स्ट लेटर क्या है, डी, वोवल है, नो, ओ, यस, ओ वोवल है, हमने ओ को अंडरलाइन कर दिया। जी वोवल है, नो, जी इज़ नॉट अ वोवल। सो इस वर्ड में सिर्फ एक ही वोवल था ना, ओ, हमने उसको अंडरलाइन कर दिया। नेक्स्ट इज टी ओ वाई, ट्वाई। अब देखो फर्स्ट लेटर है टी, ये वोवल है, नो, ओ वोवल है, यस, हमने ओ को अंडरलाइन कर दिया। वाई वोवल है, नो। सो इस वर्ड में सिर्फ एक ही वोवल था, ओ, हमने उसको अंडरलाइन कर दिया। नेक्स्ट इज ए एन टी, आंट। देखो फर्स्ट लेटर क्या है, ए, यस, इट इज़ अ वोवल ना, सो हम इसको अंडरलाइन कर रही हैं। एन वोवल है, नो, टी वोवल है, नो। सो इस वर्ड में सिर्फ एक ही वोवल था, ए, हमने उसको अंडरलाइन कर दिया। नेक्स्ट इज आई सी ई, आइस। अब देखो फर्स्ट लेटर आई, यस, इट इज़ अ वोवल, हमने इसको अंडरलाइन कर दिया। सी, नो, इट इज़ नॉट अ वोवल। ई, यस, इट इज़ अ वोवल, तो हमने इसको अंडरलाइन कर दिया। तो इस वर्ड में हमारे पास दो वोवल थे, एक तो आई और एक ई। क्लियर बच्चा? नेक्स्ट इज के आई जी, किड। के वोवल है, नो, आई वोवल है, यस, हमने आई को अंडरलाइन कर दिया। डी वोवल है, नो। सो इस वर्ड में सिर्फ एक ही वोवल था, आई, हमने उसको अंडरलाइन कर दिया। ठीक है बच्चे, क्लियर? बच्चे ये सारा जो मैंने आपको अभी करवाया है, ये आपने अपनी बुक पे लिखना जरूर है, ठीक है, मेरे साथ साथ लिखना है। ओके, नाउ इट्स टाइम टू रिवाइज इंग्लिश राइम। आज हम इंग्लिश की एक राइम करेंगे। सो हमारी इंग्लिश की फर्स्ट राइम है थैंक यू गॉड। क्या नेम है राइम का? थैंक यू गॉड। आई एम रिपीटिंग what the name of rhyme is थैंक यू गॉड। आज हम इस राइम की सिर्फ 4 लाइन्स करेंगे। आज हम इस राइम की फर्स्ट 4 लाइन्स करेंगे, ठीक है बच्चे? क्लियर? आज मैं आपको फर्स्ट 4 लाइन्स करवाऊंगी, नेक्स्ट असाइनमेंट में आपको मैं नेक्स्ट 4 लाइन्स करवाऊंगी, ठीक है? चलो लेट्स स्टार्ट। थैंक यू गॉड फॉर द वर्ल्ड सो स्वीट। स्पीक विद मी। थैंक यू गॉड फॉर द वर्ल्ड सो स्वीट। थैंक यू गॉड फॉर द फूड वी ईट। थैंक यू गॉड for the food we eat. I am repeating again. Thank you God for the world so sweet. Thank you God for the food we eat. I am repeating. Speak with me. Thank you God for the world so sweet. Thank you God for the food we eat. बच्चे आपने इसकी प्रैक्टिस घर पे करनी है, ठीक है, अपने मम्मा साथ और पापा साथ, ठीक है बच्चे? और यस बच्चे, एक इम्पॉर्टेंट नोट, ये जो राइम है आपने अपनी नोटबुक पे नहीं लिखनी, ठीक है? जस्ट आपने ऑरल रिवाइज करनी है, आपने ये वाली राइम अपनी नोटबुक पे नहीं लिखनी। बट जो ये मैंने आज आपको ये वाला वर्क करवाया है, ये आपने नोटबुक पे लिखना है। ये जो मैंने आपको राइम करवाई है, राइम की फर्स्ट 4 लाइन्स करवाई है, ये अपनी नोटबुक पे राइट नहीं करनी, ठीक है बच्चे? ओके बच्चे, गुड बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे।